एक दिन एक किसान अपने खेत में हल चला रहा था। तभी उसे खेत में एक घायल कबूतर दिखाई दिया। किसान ने दया से घर ले जाकर उसकी मरहम पट्टी की। कुछ दिनों में कबूतर पूरी तरह ठीक हो गया। किसान उसकी देखभाल करता रहा। एक सुबह किसान ने देखा कि कबूतर ने सोने का अंडा दिया है। किसान बहुत खुश हुआ और वह अंडा बेचने बाजार गया। जब वह लौटा तो देखा कि कबूतर गायब हो गया है। किसान बहुत रोने लगा क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।